अस्सलाम वालेकुम। तो फ़िलहाल ये स्टॉक पड़े हुए हैं हमारे पास ईयरगन में। ये देख ले, ये नई भाई नमाज़ पढ़ रहे हैं और ये ईयरगन अवेलेबल है फ़िलहाल। ये स्प्रिंगर में ये अवेलेबल है। तो ये सारे माशाल्लाह खूबसूरत ईयरगन है, क्वालिटी वाइज भी और फंक्शन वाइज भी। P35 है, M60 है, पंचर ब्रेकर है, M40 है, M16 है और इस साइड को भी आप देख सकते हैं। और ये स्प्रिंगर वाले हैं, ये साइड वाले ये भी स्प्रिंगर वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम।